बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। महकमा मौसमियात ने मज़ीद आज रात से आने वाले 36 घंटों के दौरान मज़ीद सिस्टम से आंधी, शदीद गरज चमक, बारिशों की पेशंगोई कर दी। इसके मुतालिक बड़ी अपडेट लेकर हाज़िर हूँ। साथ में चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, महकमा मौसमियात ने आज रात से आने वाले 36 घंटों के दौरान मज़ीद सिस्टम से आंधी, शदीद गरज चमक, बारिश की पेशंगोई कर दी। किन किन इलाकों में, इस रिपोर्ट पर एक नज़र डालते हैं। मौसम की ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक आज रात से आने वाले 36 घंटों के दौरान मुल्क भर के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा। मगरबी सिस्टम के ज़ेर असरात मज़ीद आज रात और आने वाले 36 घंटों के दौरान पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, शुमाली मशरक़ी बलूचिस्तान के अक्सर इलाकों में तेज़ हवाओं, आंधी, गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इसी दौरान पंजाब में इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, अटक, चकवाल, मंडी बाल्दीन, गुजरात, गुजरांवाला, सरगोदा, फैसलाबाद, मुल्तान, शोरकोट, साहिवाल, भावलनगर, भावलपुर, लिया, पखर, जामपुर, राजनपुर, डीजी खान, रहीमियार खान, मियांवाली, शेखपुरा, हाफिजाबाद, ताम, खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर, कोहाट, करक, मर्दान, बन्नू, मीरानी शाह, मकीन, थल, पाराचिनार, हंगू, हरीपुर, डेरा इस्माइल खान, लकी मरवत, स्वाबी, तीर, दुरूश, शेफ्टाबाद, बेशाम। जबकि बलूचिस्तान में बालई, शुमाली मशरक़ी बलूचिस्तान, बारखान, हरनाई, सुई, डेरा बुकटी, सिब्बी, लोरालाई, कोलो, खुस्तार, कोयटिया, चमन, ज़ियारत, योब, मस्तूंग, लसबेला, आवारान और सिंध में दादू, जोही, वाही बांदी, मेहर, लारकोना, सखर, जेकाबाद, कंदकोट, शिकारपुर, शहदादपुर, जामशोर, नूरियाबाद, सेवन शरीफ, काजी अहमद, हैदराबाद, सोंगढ़, मीरपुर खास, थरपारकर के चंद मकामात पर बारिश का इम्कान है। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में भी मौसम अबरालूद रहने के साथ बारिश की तवक्को है। मज़ीद लाइट मेन थंडरस्टॉर्म, बारिशों के मुतालिक मौसम का हाल जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अल्लाह हाफिज़।